गाइडलाइन मेंटेन करके चलिए। हाँ। और साथ ये लोग को उसने पेयर किया तो नेक्स्ट ईयर गोल्डन में भी देगा। राइट। तो ये तो मैं होगोरोमा हॉलैंड जितने भी दादा मेरे से लिए थे सबका इधर ही दादा ने सेटअप करे, जो कि प्योर डार्क फैक्टर में है। और साथ में थोड़ा मास्किंग हेड वाला डेक था, डेक पेस्टल था, डेक पेस्टल के साथ। हाँ, ऊपर वाले का बहुत मतलब बेस्ट है मेरे ऊपर जो नहीं उसका तो सपोर्ट था, और बाकी सुविधा और आपने जितना हेल्प किया उसका रिजल्ट हम आपको दिखाया। इनका साथ नहीं रहेंगे, ये सक्सेस नहीं आ सकता है। आप कितने पैसे डाल लीजिए, जितना आपका खाना पीना दे दीजिए। तो रेंज लगा हुआ है, ठीक है, ये वाला पेरेंट्स है दोनों, ये इंग्लिश कंप्लीट नहीं हुआ है। हाँ। इसलिए वो आधा बड़ा किया, बड़ा करने के बाद छोड़ दिया। हाँ, ये वॉयलेट कोई देख के नहीं बता सकता है। हाँ, बोलेगा आदमी देखो कितना डार्क कलर। येलो कलर काफ़ी लोगों का पास है, लेकिन क्वालिटी येलो कलर काफ़ी कम लोगों का पास है। अरे क्वालिटी तो সবাই যে প্রথমে জানালো পুরো হচ্ছে আন্তরিক শুভেচ্ছা, তৃতীয় ভালোবাসা সবাইকে আমাদের কলকাতা নাম্বার চ্যানেলের তরফ से। और एक बात है, कोरोना फिर से वापस आ गया है पावरफुल होने, तो इसके लिए हम लोग सभी फिक्र में है, लेकिन सभी को बोलेंगे पैनिक होने का कोई जरूरत नहीं है। जैसे कोरोना वापस आया है, हम लोग का भी एक साल का एक्सपीरियंस हो गया कोरोना के साथ रहते हैं, तो जो तरह स्टेज हम लोग का पहले था कुछ भी जानकारी में नहीं था, ठीक है। अभी हम लोग सभी जानते हैं क्या मतलब क्या करना है, कैसे रहना है, कोरोना से लड़ने के लिए हम लोग को क्या स्टेप लेना है, तो वही सब कुछ हम लोग को सिंसियर वाले इसको मानना पड़ेगा। सही बात। हाँ, तो देखिए अभी इसके कोरोना आया है, इसका अंदर ही हम लोग को चलना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, हम लोग को सब कुछ करना पड़ेगा। तो जो पूरी जानकारी हम लोग को है उसी जानकारी के हिसाब से हम लोग चलिए। हाँ, सेफ्टी रहिए, सेफ रहिए और अपना बात के साथ रहिए, यही बात है। तो सुदीप्ता, ठीक है, काफ़ी बार आपको मिला था, आप कहा था कि दादा ने एक सेटअप बनाया है, एक सेटअप बनाया है, आप लोग को दिखाइए। तो आज फाइनल लोग दिन आया है, तो दादा का सेटअप में पहले दिखाना चाहता था, लेकिन दादा ने कहा देखिए दादा सेटअप आप दिखाएंगे, मैं बात फायदा हूँ हम लोग हमारे यहाँ लाभ बात, तो वो दिखाने से नया से वो इंस्पिरेशन नहीं मिलेगा। मैं जब कुछ करूँगा, कुछ अचीव करूँगा, तब दादा आप दिखाइएगा, तो नया फ्रेंड को इंस्पिरेशन मिली, इंकरेजमेंट मिलेगा। तो आज वो दिन आया है, दादा एक साल काफ़ी मेहनत करने के बाद आज वहाँ पे आए जहाँ से हम लोग बड़े सुविधा ने हेल्प किया, अविनाश ने हेल्प किया, जो हेल्प करके जो मेरा रिजल्ट आया वही हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए आइए। तो एक बार ओवरव्यू पहले दिखा देते हैं। यहाँ पे होगोरोमा का सेटअप है, होगोरोमा हॉलैंड जितने भी दादा मेरे से लिए थे सबका इधर ही दादा ने सेटअप किए है, वो आपको बाद में दिखाएंगे हॉलैंड और होगोरोमा। पहले लाभबाट का आपको दिखा देते हैं, और इस घर में दादा का लाभबाट का सेटअप है। तो पहले लाभबाट से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद आपको हॉलैंड होगोरोमा और नीचे गोल्डन फिंच है उसको भी आपको दिखाएंगे। तो फर्स्ट लाभबाट से स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो पहले इस केस से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे दादा कौन सा पेयर है, आप बोलिए कौन सा पेयर है? यहाँ दो वायलेट है। मैं कहूँगा सुमिता, जब आप है, आप सीनियर है दादा, सीनियर है, म्यूटेशन के लिए बहुत एक्सपर्ट है। हाँ। तो वही पूरा क्योंकि दादा का जो सेटअप है पूरा म्यूटेशन का ऊपर काम किया है दादा। म्यूटेशन का जितना पार्ट्स है वो पूरा पार्ट से सुमिता का है। हाँ। तो सुमिता से हम लेके आएगा, तो सुमिता पूरा आप लोगों को एक्सप्लेन करके बता देगा जो कौन सा पार्ट के लिए कौन सा म्यूटेशन करके क्या पार्ट है। आप थोड़ा एक्सप्लेन कर देंगे तो न्यू फैंस को समझ में अच्छा होगा। अभी एक्सप्लेन कीजिए कौन सा बात कौन सा म्यूटेशन कैरी कर रहा है, पहले इस केज में आइए। देखिए यहाँ पे जो है इम्पोर्टेंट टाइप का डबल फैक्टर वॉयलेट फीचर है, जो कि प्योर डार्क फैक्टर में है, और साथ में थोड़ा मास्किंग हेड वाला डबल फैक्टर में वॉयलेट फीचर भी है, जिसका जो बच्चा है तीनों ही आपका डबल फैक्टर में है। दादा जैसा दिखा है तीनों ही डबल फैक्टर में है, दोनों मॉब है, ठीक है। और एक लैवेंडर डबल फैक्टर है, डबल फैक्टर में लैवेंडर के ऊपर है, जो नीचे है फ्रेंड्स। हाँ, सबसे टॉप क्वालिटी का आया है, क्वालिटी का बच्चा है, जो कि देखने को बहुत रेयर आता है। डबल फैक्टर के ऊपर लैवेंडर, इसका जो कलर है बहुत ही लाइट कलर के ऊपर जो डार्कनेस दिखता है इसका, ये बहुत खूबसूरत सा एक कलर है। हाँ, जो कि वायलेट जैसे डार्क कलर में होता है, ये उतना डार्क नहीं होता है, थोड़ा लाइट में होता है, ठीक है। ये तीनों ही का तीनों ही क्लियर हेड बच्चा है, ठीक है। यहाँ पे ये फर्स्ट सेल है। यहाँ पे अभी नीचे आते हैं। ये पेयर का एज थोड़ा छोटा था, ये लास्ट में दिया हुआ बच्चा था,
तो ये इस साल ब्रीड नहीं किया, दादा बताया। ये अभी रेडी हो गया, अभी नेक्स्ट ईयर। हाँ, इस सीजन में, हाँ इस सीजन पे पूरा इस सीजन पे बीट करेगा इस पे। चलिए अभी नेक्स्ट स्टेज में जाते हैं। यहाँ पे आई थिंक कोलकाता में राइट नाउ मेरा नॉलेज में जितना अब तक जानकारी है, आई थिंक दादा के पास जितना यूनिक का बच्चा था पूरा भर दिया। जहाँ पे भी देखो केज में यूनिक है। तो चलिए शेयर करते हैं। अच्छा, यहाँ पे जो है आपका देखो वॉलेट डबल फैक्टर वॉलेट यूविंग के साथ, ठीक है, डबल फैक्टर वॉलेट यूविंग का पेयर है, दोनों ही यूविंग का मेल फीमेल है। जितना भी बच्चा है 2 मॉब यूविंग है और 1 पीस आपका वॉलेट यूविंग है, वो छोटा वाला वॉलेट यूविंग है। सब डबल फैक्टर, अच्छा क्वालिटी, प्योर फिशरी में आया। जस्ट ये लोग सेल हुआ है, ठीक है। एज तकरीबन 30-40 डेज के करीब है। ये थोड़ा बड़ा बच्चा है, ये फर्स्ट बच्चा है। यहाँ पे भी जो है वॉयलेट यूविंग के साथ वॉयलेट फिशरी का पेयर है। हाँ, इसका जो बच्चा है ये बॉक्स के अंदर है। দুটোই ভায়োলেট ইভিনিং আছে। यहाँ पे 2 जो है दोनों ही वॉयलेट यूविंग है। ये ऊपर चढ़ा एक बाहर निकल गया। क्वालिटी देखिए, और एक चीज़ और दादा क्वालिटी देखिए दादा, ज़बरदस्त क्वालिटी। और ये फास्ट, हाँ ये फास्ट ठीक है। 2 बच्चा है, 2 ही वॉलेट यूविंग है, डबल फैक्टर क्वालिटी चीज़ है, क्वालिटी। हाँ प्योर फिशरी में 100% राइट। हमने जो किया था पूरा इम्पोर्टेड लाइन का दिया था, सब इम्पोर्टेड लाइन का अपडेट कर। अभी इस केज में आएंगे, इस केज में देखिए, इस केज में हरियाली काफ़ी है। ये वो वाला ग्रीन यूविंग है जो मेरा घर पे बच्चा हुआ था, शायद याद है आपके सामने दिया था। हाँ हाँ हाँ, यही वाला ऑलिव यूविंग है, ठीक है। ये मेरे को भी पता नहीं था कि ये स्प्लिट पार ब्लू तो था, पता है मेरे को, लेकिन इसमें से यहाँ पे एल्बिनो भी बच्चा आता है, पता नहीं कैसे आया। इसका पेरेंट्स मेरे पास है। ये अभी आया है एल्बिनो फिशरी। हाँ, एक एल्बिनो आया, एक नॉर्मल 7 हेड में आया, ब्लू 7, ठीक है। एक ब्लू 7, हाँ ब्लू 7 यूविंग, सॉरी। टॉस टाइम आता है ना, फोकस আসছে না। আমি फोकस আমার মোবাইলে তো আছে না, फोकस। इसका पेरेंट्स जो है 2 यूविंग है, हाँ दोनों ही ग्रीन ही, मतलब एक ऑलिव यूविंग है और एक ग्रीन यूविंग है। बच्चा इसमें से आया एल्बिनो, ठीक है। देखिए एल्बिनो प्योर फिशरी है। इसमें से 2 बच्चा यूविंग आया, एक एल्बिनो फिशर आया और एक नॉर्मल ऑलिव फिशर आया, ठीक है। हर एक बार जो है क्वालिटी का बार से क्वालिटी प्योर फिशरी है। हाँ नीचे का देखिए, देखिए कहाँ किया है। अच्छा, नीचे का जो है यहाँ पे डेक था, डेक पेस्टल था। डेक पेस्टल के साथ मॉक पार ब्लू का वो पेरेंट्स है, ठीक है। इसमें से एक वॉयलेट पार ब्लू आया डबल फैक्टर में, एक मॉक फिशरी आया, ठीक है। पॉसिबल है ब्लू 2 होगा, हाँ, क्योंकि दोनों ही पेरेंट्स इसमें ब्लू 2 है, ठीक है। दोनों ही पेरेंट्स पार ब्लू है, तो पॉसिबल ये टेस्ट ब्रीड में नेक्स्ट ईयर में पता चलेगा। 90% चांसेस ब्लू 2 होने का है, ठीक है। वॉयलेट पार ब्लू भी बहुत काफ़ी डबल फैक्टर में, एक मॉक फिशरी है और वायलेट का रूट आपको क्लियर है, और वो भी क्लियर है, बहुत अच्छा है। और एक टॉप क्वालिटी का प्याज देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा घर का जो 7 यूविंग आपको दिखाया था मेल, हाँ इसका फीमेल ये मुझे अभी भी याद है। ये देना नहीं, मतलब ये देने वाला नहीं था सुमित दा, लेकिन हम लोग जाके काफ़ी रिक्वेस्ट किया था, यही कहा था सुमित दा को। इसका फीमेल मर गया था, अनफॉर्चुनेटली इसका हाँ। फीमेल एक्सपायर कर गया, नहीं एक बाइटिंग हो गया। तो मैंने कहा नया फैन से है दादा, आपको सपोर्ट करना ही पड़ेगा, तो दादा ने दे दिया था ये। तो इसमें से जो बच्चा आया दोनों ही डबल फैक्टर वॉयलेट यूविंग, और वो भी वॉयलेट का कलर देखिए। हाँ। जितना भी डबल फैक्टर वॉयलेट यूविंग है, अब क्वालिटी एंड कलर देखिए, बिल्कुल ज़बरदस्त क्वालिटी एंड कलर है। कैच मार्किंग फिशरी फेस, ये थोड़ा हल्का पार्बलू टाइप आता है, फेस के ऊपर पार्बलू मार्किंग आया हुआ है। तो ये चांसेस कि
ब्लूटूथ हो सकता है। मतलब इससे पावर ब्लू भी आएगा, आपका खिचड़ी भी आएगा। हाँ, क्योंकि इसका भी ये भी जो ये खिचड़ी है पेरेंट, ये भी पारब्लू से ही निकला हुआ है। इसीलिए बच्चे का भी थोड़ा पारब्लू का मास्किंग फेस आता है, येलो टाइप का फेस आता है। इसका भी 2 चीज अभी ये साइज का है, ওটা কাজ করে না, একটা পাঁচ সাথে গ্রিন নিয়ে ছিল। इधर भी एक पेयर है जो अभी रेडी नहीं हुआ था, अभी वो इस साल रेडी हो गया। आपको इसका मेल आपका थोड़ा एज कम है, ठीक है। ये भी नहीं है, आपको स्प्लिट ब्लू है, ठीक है। हाँ, ওটা ছিল স্প্লিট ব্লু। এটা তো हाँ, ग्रीन स्प्लिट ब्लू है और साथ में टर्कवाइज का आपका मेल, टर्कवाइज पारब्लू का मेल। तो इसमें से कुछ पारब्लू नहीं किया जाएगा। अभी इसके अंदर आइए, इसके अंदर भी आपका दोनों क्वालिटी है। नहीं, हाइलाइटिंग एक क्वालिटी है, फिर आप पार्बलू तक में मॉक पार्बलू तक में क्वालिटी देखिए। एक मोड भी है, एक क्वालिटी भी है, ये चीज दोनों क्वालिटी मिक्स है। तो मेन जो काम का चीज़ है वायलेट फिशर यूइंग, ये दादा के पास काफ़ी सारा क्वालिटी अच्छी सा आ गया है। क्वालिटी और मोड दोनों ही सेम है। हाँ, इस साल दादा का वर्किंग एकदम बेस्ट से बेस्ट होगा। तकरीबन अबाउट 40 पीस के ऊपर आई थिंक। हाँ, यूइंग ओनली यूइंग। दादा तो पहले आपको तो कॉन्ग्रेचुलेसन कहेंगे दादा। सुमिता को मेरी कॉन्ग्रेचुलेसन दादा। ऐसा बात नहीं है, सुमिता और आपका था, मेहनत इसी का था, तो हाँ। उसका ऑनर हाँ, क्रेडिट जो है वो तो कीपर को जाता है। अच्छा बात हम सुविधा आपको दिया मुझे तो ऐसा रिजल्ट आया। हाँ। ऊपर वाले का बहुत मतलब ब्लेस्ड है मेरे ऊपर, जो नहीं उसका तो सपोर्ट था, और बाकी सुविधा और आपने जितना हेल्प किया उसका रिजल्ट हम आपको दिखाया। जो देखिए मार्केट में नया फैंसियर हर साल आता है, तो एक्चुअल क्या होता है, प्रॉपर गाइडलाइन ना होने के यही बात है। उसका पैसा जो लगाता है वो इंडस्ट्री आज 1-1.5 साल 2 साल हम मेहनत किए उसके ऊपर, अभी थोड़ा नॉलेज मेरे को बोला, मेरे को बार पूछा, पहले किया, मेरे को बोला हम बॉक्स कब लगा, हम बोला वेट करो, जब टाइम आएगा उसका प्रॉपर टाइम होगा, उसका एज हो जाएगा, उस टाइम बॉक्स लगा। कौन सा टाइमिंग में बॉक्स लगा है ये मत फॉलो। इधर एक बात कहना चाहेंगे, देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी सारा नया फैंसियर को मैं देखा हूँ, बात ले आते ही सोचते कब बॉक्स लगाऊंगा। दादा ने पूरा सीजन इनको रेस दिया, वेट किया, लास्ट क्लास सुमिता ने भी कहा था, मैंने भी कहा था कि एक ही क्लास दादा आप दे सकेंगे विंटर में, तो दादा उसी हिसाब से कोई लालच भी नहीं किया था। बात का हेल्थ को ठीक जगह पे रखा, उनके बारे में सोचा और एक ही क्लास लिया है। दादा अभी देख रहे हैं, अभी कभी कुछ की सैलरी नहीं हुआ, एक ही क्लास लिया है। दादा के पास 5-6 प्लेयर ऐसे भी था जिनको दादा ने बिठाया ही नहीं, क्योंकि उनका प्रॉपर एज नहीं हुआ था। क्योंकि दादा को ये मालूम था हाई डिवीजन बात को थोड़ा एज देने से ज़्यादा होता है, तो दादा ने यहाँ पे कुछ पोस्टर भी नहीं है, कोई फर्स्ट रुपया नहीं है, खुद का पाला है। जितना ये है, हम लोग बहुत सारा बोलते हैं बच्चा पालना नहीं है, बहुत सारा नहीं था। अच्छा, और एक बात, जो ये जो पूरा जो सेटअप है, पूरा सेटअप का जो 100% क्रेडिट जिसको मिलता है वो है ऑटोमोबाइल। हाँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक्चुअली क्या है, एक तो सेटअप है, देखिए हम लोग तो कीपर है, हम लोग बात को ले जाते हैं, ये सच बात है, लेकिन एक सेटअप का सक्सेस के पीछे काफ़ी सारा इंसान का कंट्रीब्यूशन रहता है। आज ऑटोमोबाइल मतलब ये जो पूरा बात देख रहे हैं, क्योंकि देखिए दादा जो है सुमित दादा जो है उनका बिजनेस है, दूसरा काम है, तो वो काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं, लेकिन इनका बच्ची की तरह केयर करना, जब तक इसको आप अपना 100% एफर्ट होता है, 100%। जब तक बच्ची की तरह आप इनको केयर नहीं करेंगे, इनके साथ नहीं रहेंगे, ये सक्सेस नहीं आ सकता है। आप जितने पैसे डाल लीजिए, जितना आपका खाना पीना दे दीजिए, तो इसका क्रेडिट सुमित तो मानता ही है। और ये भी है कि इधर आता जाता हूँ, एकदम मेरा भी मैंने बोला, तो मैंने देखा हूँ, मतलब हार्ड वर्क इन्होंने किया है। इसके लिए हम सभी की तरफ से आपको थैंक यू दादा, ठीक है। और कहेंगे इसी तरह से वोट दीजिए इस साल और भी अच्छा जैसे होगा। अतुरुदा ने बोला जो, और एक बात, जो अतुरुदा का जो इच्छा है, उनका जो विश है, जो हम लोग का सेटअप में 100 पेयर्स इयरिंग्स बैठाने का। और फिर और एक चीज, मतलब इस क्वालिटी का नंबर आएंगे
सुनीता का सेटअप पे ऑल ओवर वर्ल्ड पे फ्रेंड देखेंगे कि क्या क्वालिटी है। तो हम लोग बोलेंगे फ्रेंड, आप लोग ये मत सोचिए डिमोटिव मत होइए कि मैं नया ट्रेंड से आया हूँ, नया स्टार्ट किया हूँ, ये सब चीज़ अपना दिमाग से निकाल दीजिए फ्रेंड। इसीलिए आज आए हैं इतना कवर कर दे। अगर आप भी करना चाहते हैं तो आपको कोई नहीं रोक सकता, आपको सिर्फ आप ही रोक सकते हैं। आपको रोकिए मत, आपको फ्लोरिश कीजिए आपके साथ। फिर से और कुछ प्रोग्रेस है, चलिए उनको दिखाते हैं।